मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो, जल्दी कर दो, लाइक भी कर दो। आज हमने नया एडवेंचर करा है बिना हेलमेट के जा रहे हैं। ये अपना पेपर देके आ रहा था, इसका पेपर की टाइमिंग थी 1 बजे खत्म होने की। 11 बजे आ गए भाई, 10 से 11 1 घंटे में पेपर देके आ गए। मिल गया, कालका जी जा रहे हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बताऊँ ना, प्लान में ना थोड़ा भाई सडन चेंज हो गया है यार। हम पहुंच चुके हैं नेहरू प्लेस। हमने सोचा यहाँ पे फ़ोन की स्किन डलवा लेते। फ़ोन में स्किन बड़ी सस्ते में लग रही थी, हमने सोचा चलो डलवा ही लेते। तो भाई ने ये वाली स्किन पसंद करी और फाइनल लुक देखिए अब फ़ोन में कितना औसम आ रहा, मतलब लिटरली यार मस्त लग रहा है फ़ोन।